मैं पाक अपने मुकद्दस परचम और अपनी तलवार की कसम खाता हूँ, इस नीले आसमान और इस दरखेज जमीन को गवाह बनाता हूँ कि जाल बिछाने वालों और जालिमों को अल्लाह की मदद से नीज तो नाबूद करके दम लूंगा। गद्दारों से इंतकाम लिए बगैर चैन से नहीं बैठूंगा। इंसाफ और रज़ाए इलाही के रास्ते में मुश्किलात पैदा करने वालों को कैफर किरदार तक पहुंचाऊंगा। जुल्म और इफलास से दो चार लोगों की निजात और जुल्म करने वालों के अंजाम तक हाथ नहीं मानूंगा।